वॉन्डरिंग एल्बाट्रॉस का ये बच्चा पूरी सर्दियां अपने घोंसले में बैठा रहा है और खाने के लिए पूरी तरह अपने माँ बाप पर निर्भर है। इसे खुराक के लिए कई कई दिन, यहाँ तक कि कई हफ्ते भी इंतजार करना पड़ सकता है। पर इंतजार सिर्फ इसी को नहीं करना पड़ रहा। एल्बाट्रॉस के बच्चों को पूरे 1 साल तक बढ़ना होता है। उसके बाद ही वो अपनी पहली उड़ान भरने को तैयार हो पाते हैं और फिर वो कई साल समंदर में बिताते हैं और उसके बाद ही जमीन पर लौटते हैं। 3 मीटर के फैलाव वाले पंखों के साथ लैंड करने के लिए थोड़ी प्रैक्टिस तो चाहिए। एल्बाट्रॉस के शरीर पर रिवर्स थ्रस्टर्स नहीं होते। इस मादा का ये पहला बच्चा है। 6 महीने से इसकी परवरिश कर रही है और अभी 6 महीने और ये सिलसिला चलेगा। इसके बच्चे का सामान्य आकार जितना होना चाहिए ये उससे छोटा है। ये इस बात का सबूत है कि बच्चे का पिता खुराक लेकर नहीं लौटा। हो सकता है कि वो किसी फिशिंग लाइन में फंसकर मारा गया हो।